Good morning, students. I am Nirmala Singh of SDTS Public Academy. Today I will teach you lesson 6 Sound of Vowel U. जैसा कि बच्चों हमने आपको इससे पहले वीडियो में साउंड ऑफ वोवेल O पढ़ाया है, तो अब हम आपको साउंड ऑफ वोवेल U पढ़ाएंगे। तो देखिए, फर्स्ट वर्ड है UB से CUB, सेकेंड है DUB, थर्ड है PUB, फोर्थ है RUB, फिफ्थ है TUB। अब UB कंप्लीट हो गया, तो अब हम आपको U और G पढ़ाएंगे। तो इसमें पहला वर्ड है BUG, दूसरा है HUG, तीसरा है JUG। तो बच्चों अब हम आपको बुक से पढ़ाएंगे। यहाँ है 34 पेज नंबर और 35 पेज नंबर, ठीक है। तो अब हम पढ़ते हैं क्विक रिकॉल। तो इसका मतलब है कि पढ़िए और याद करिए। तो UB से वर्ड है CUB, DUB, PUB, RUB, TUB। अब हम आपको UG से पढ़ाएंगे क्विक रिकॉल। पहला वर्ड है बग, फिर है हग, फिर है जग, फिर मग और रग। तब हम आपको ये पिक्चर देख के सेंटेंस पढ़ाते हैं। You hug the cub, you rub the tub, a jug and a mug, a bug in the jug, a mug on the rug। तो बच्चों जैसा कि अभी हमने आपको UB और UG पढ़ाया है, तो अब हम आपको पढ़ाएंगे UN। तो UN में आपको बस ऐसे ही जैसा अभी हमने पढ़ाया वैसे ही आपको याद कर लेना है। और फिर है UT, इसको भी आपको याद कर लेना है। ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।